हाय फ्रेंड्स, मोनिका हेयर। आज बनाने जा रही हूँ बेसन का शीरा, जो कि सर्दी, खांसी और जुकाम का एक अचूक घरेलू उपाय है और नॉर्थ इंडिया में बहुत ही फेमस है। ये एक थिक कंसिस्टेंसी वाली पुडिंग की तरह है। वैसे तो आप दिन में किसी भी टाइम इसको बना सकते हैं, पर सोने से एकदम पहले इसको लेने से बंद नाक और गले की खराश को एकदम से राहत मिलती है। तो इसको बनाने के लिए एक पैन में मैं सबसे पहले एक बड़ा स्पून देसी घी का ले रही हूं और देसी घी के मेल्ट होते ही सबसे पहले इसमें डाल रही हूं 7 से 8 बादाम और इनको कुछ देर के लिए रोस्ट कर लेंगे। वैसे तो आप ऐसे ही यूज कर सकते हैं बादाम, लेकिन रोस्ट करने से इनका टेस्ट बहुत बढ़ जाता है और क्रंच आ जाता है। तो बस थोड़ी देर के लिए इनको रोस्ट करके निकाल लें। और पैन काफी गर्म है तो कुछ देर के लिए आप गैस को ऑफ कर दें और इसमें 1 स्पून बेसन का ऐड करें। अभी हम घी और ऐड नहीं करेंगे। अगर बाद में हमें लगा कि घी कम है तो थोड़ा सा घी हम और डालेंगे। और बेसन को एकदम से मिक्स करने के बाद आप गैस को फिर से ऑन कर लें। घी मेरे को थोड़ा सा कम लग रहा है तो इसमें मैं थोड़ा सा घी और ऐड करूंगी। बस ये भी ध्यान रखें कि बहुत ज्यादा घी इसमें ना डालें आप। तो इन ए मॉडरेट वे आप इसमें घी ऐड करें और इस तरह से बिल्कुल ही सिम फ्लेम पर इसको धीरे धीरे से भूनते हुए हमने रेडिश ब्राउन करना है बेसन को। तो 3 से 4 मिनट इसमें लग जाते हैं। और इस तरह से हल्का हल्का सा इसको मैश करते हुए, हिलाते हुए बस ब्राउन कर लें। और जब ये ब्राउन हो जाएगा तो इसमें मैं डालती हूँ सबसे पहले तो काली मिर्च, बिकॉज काली मिर्च गले के लिए बहुत ही बढ़िया होती है और गले की खराश में तुरंत राहत देती है। तो इतने से बेसन के लिए 2 ही काली मिर्च काफी होंगी। उनको मैंने अच्छी तरह से क्रश करके रखा हुआ है। तो पहले मैं डाल रही हूँ काली मिर्च और उसके साथ ही 2 हरी इलायची का पाउडर बना के रखा है। हरी इलायची से इसमें टेस्ट बहुत अच्छा आ जाता है। तो इन दोनों चीजों को अच्छे से मिक्स कर लें। और बेसन आप देख सकते हैं कि एकदम से ब्राउन हो गया है, बिल्कुल भी कच्चा नहीं रहा अब ये। तो इस स्टेज पे हम इसमें ऐड करेंगे दूध। जितनी ये मैंने क्वांटिटी ली है, ये 2 कप्स दूध के लिए काफी है। तो 2 कप दूध इसमें डाल रही हूं। दूध को मैंने डाल दिया है तो बस अब इसको धीरे धीरे से हिलाते रहें। लेकिन यहां पर भी अभी मैंने गैस का फ्लेम सिम ही रखा है और धीरे धीरे से ये बेसन दूध में मिक्स होता जाएगा और बैटर सारा ये थिक होता जाएगा। जरूरी नहीं कि इसको आप सर्दी खांसी में ही यूज करें, आप वैसे भी इसको पुडिंग की तरह बना के यूज कर सकते हैं। ये बहुत ही डिलीशियस बनता है और परिवार में हर छोटे बड़े को बहुत पसंद आता है। तो इसको जरूर से बना के देखिएगा। इस स्टेज पर आप गैस का फ्लेम थोड़ा बेशक ज्यादा भी कर लें। 2 कप दूध लिया था तो 2 स्पून ही इसमें पिसी हुई चीनी डाल रही हूं। और चीनी की क्वांटिटी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रखें। तो बॉयल आने दें इसमें अच्छे से। बॉयल आने के साथ ही आप देखेंगे कि बेसन एकदम से दूध में मिक्स होना शुरू हो गया है और ये थिक होना शुरू हो गया है। काफी हद तक ये बनकर तैयार है, लेकिन थोड़ी देर के लिए इसको अभी मैं और बना रही हूं। तो जब आपको लगे कि ये थोड़ा थिक हो गया है और अच्छे से बेसन मिक्स हो गया है दूध में, तो इस स्टेज पर हमने जो बादाम क्रश करके रखे हुए हैं मैंने, जिनको फ्राई किया था, उनको ऐड कर रही हूं। और बादाम ऐड करते ही बस गैस को आप ऑफ कर दें और ये शीरा
सर्व करने के लिए एकदम से रेडी है। तो आइए इसको सर्व करते हैं। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो काइंडली सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। टिल देन टेक केयर फ्रेंड्स, बाय बाय, हैव अ नाइस डे।